हेलो फ्रेंड्स, ये एक डारसन कार है। इस कार का सस्पेंशन आता पूरी तरीके से टूटा हो गया था। टूटा होने की बात रास्ते में ही अटक गया था ये कार। इस कार को मैं अब लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से रास्ता से लेके आया हूँ मेरे गैरेज पर। इस कार का जो सस्पेंशन आता है बहुत ही जल्दी नहीं मिलते हैं मेरे यहाँ पर, इसलिए इस कार को देखिए किस तरीके से मेरे गैरेज पर लेके आया हूँ रास्ता से। यहाँ पर देखिए जो सस्पेंशन आता है टूट के दो टुकड़ा हो चुका है। यहाँ पर देखिए मैंने एक रिंग का मदद से और गुना तार जो होता है उस तार का मदद से अच्छी तरीके से मैंने बांध लिया है। इसको बांधने के बाद मैंने गैरेज पर कार को लेके आया हूँ। उसके बाद दूसरा दिन जो सस्पेंशन आता है मैंने मेरा जो टाउन सिटी है वहाँ से मंगवाया है। मंगवाने के बाद इस सस्पेंशन आता को मैंने खोला है। खोलने के बाद मैंने ये जो सस्पेंशन का नया आता मैंने मंगवाया है, इस आता को मैंने लगवाऊंगा। पहले इस आता को देख लीजिए किस तरीके से आता है डारसन कार का। ये देखिए कुछ इस तरीके से इस तरीके का आएंगे सस्पेंशन का था। अभी मैं इसको कार के अंदर लगवा दूंगा। लगवाने के बाद कार ओके हो जाएंगे। ये देखिए यहाँ पर कार के अंदर लगा चुका हूँ। अभी बिल्कुल रेडी है कार चलने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो फिर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और साथ ही साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें।